Hello student, today we will cover the topic transmission control protocol and its feature. It is the most important concept of computer network. Okay, so let's start with transmission control protocol. TCP jo hai, it is one of the most important protocol of internet protocol suite, right? We can say it is most widely used protocol for data transmission and communication network such as internet. Clear? Hum ye keh sakte hain ki transmission control protocol jo hai, wo bahut कॉमन ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल है विच वर्क टूगेदर विद द आईपी राइट विच प्रोवाइड्स अ रिलायबल ट्रांसपोर्ट सर्विसेज बिटवीन द प्रोसेसेस क्लियर एंड अनलाइक यूडीपी हमने देखा था कि यूडीपी इज अ कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल मतलब उसको डेटा सेंड करने से पहले कोई भी कनेक्शन एस्टेब्लिश करने की जरूरत नहीं होती है व्हाइल टीसीपी इज अ कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल इट मींस कभी भी अगर टीसीपी को डेटा सेंड करना है तो इट हैज टू एस्टेब्लिश अ वर्चुअल कनेक्शन बिटवीन टू टीसीपीज टू सेंड द डेटा क्लियर इन एडिशनल हम ये कह सकते हैं कि इट यूजेस द flow and error control mechanism at the transport layer okay this is all about the introduction of transmission control protocol let's start with the services of tcp okay the first is process to process communication right matlab the transfer of data take place between individual processes executing on and system matlab agar hum data ka transmission kar rahe hain to it happens between the process individual sender process to the individual receiver process clear ek iske through kiya jata hai it is done using the port number and the port address which is of 16 bit long jo ki kya help क्या आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है कि विच प्रोसेस इज सेंडिंग और रिसीविंग द डेटा ऑन द होस्ट क्लियर दिस इज ऑल अबाउट प्रोसेस टू प्रोसेस कम्युनिकेशन नेक्स्ट इज स्ट्रीम ओरिएंटेड मतलब टीसीपी में जो डेटा ट्रांसफर होता है इट इज इन द फॉर्म ऑफ स्ट्रीम ऑफ बाइट्स ठीक है मतलब आप यहाँ पे देख रहे हैं डायग्राम में एक सेंडिंग प्रोसेस है और एक रिसीविंग प्रोसेस है राइट तो यहाँ पे जो डेटा है वो स्ट्रीम ऑफ बाइट के फॉर्म में ट्रांसफर होगा तो टीसीपी क्या करेगा इट ग्रुप्स अ नंबर ऑफ बाइट्स टुगेदर इनटू अ सेगमेंट सेगमेंट के फॉर्म में उनको ग्रुप करता है और उनके साथ क्या एड करता है हेडर एड करता है इनटू दिस सेगमेंट्स ओके एंड देन डिलीवर्स दिस सेगमेंट इनटू द नेटवर्क लेयर इसलिए हम कह सकते हैं कि टीसीपी प्रोवाइड स्ट्रीम ओरिएंटेड transfer of data next is full duplex communication full duplex communication tcp offers full duplex services hum ye keh sakte hain ki in which data transfer flows in both the directions and at the same time correct each tcp has then a sending and receiving buffer and segments moves in both the direction clear it provides full duplex communication mode second is multiplexing tcp does multiplexing and demultiplexing at the sender and receiver end respectively clear these are the full duplex communication and multiplexing next is connection oriented services unlike udp tcp is a connection oriented provide connection oriented services it means it happens in three phases first is connection establishment then second is data transfer and third is connection termination matlab tcp ko jab bhi data send karna hoga agar ye sender hai initiator hai ye receiver hai responder hai right to tcp kya karega pehle ek connection establishment ke liye message send karega once the connection is being established then receiver will respond with the acknowledgement as well as the transfer of data राइट एंड आफ्टर दैट जब डेटा का ट्रांसफर कंप्लीट हो जाएगा देन कनेक्शन का टर्मिनेशन होगा राइट तो बेसिकली कनेक्शन ओरिएंटेशन जो सर्विस है इट हैपेंस इन थ्री फेसेस दैट इज कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट डेटा ट्रांसफर एंड द डेटा कनेक्शन टर्मिनेशन ओके नेक्स्ट इज द रिलायबिलिटी टीसीपी प्रोवाइड्स रिलायबल सर्विसेस हाउ हम ये कह सकते हैं कि इट इंश्योर्स रिलायबिलिटी बाय यूजिंग द चेकसम फॉर एरर डिटेक्शन है ना मतलब एरर है कि नहीं ये चेक करने की टेक्निक कौन सी है चेकसम है तो टीसीपी इस चेकसम की टेक्निक को यूज करती है और बताती है कि एरर डिटेक्शन करके बताती है कि यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है इट मीन्स वी कैन से इट प्रोवाइड्स द रिलायबल सर्विसेज इट अटेम्प्ट्स टू रिकवर लॉस्ट एंड करप्टेड पैकेट्स बाय रीट्रांसमिशन एक्नॉलेजमेंट पॉलिसीज एंड टाइमर
अगर कोई डेटा लॉस्ट और करप्ट भी हुआ है तो उसको रिकवर करके, रीट्रांसमिट करके, कुछ एक्नॉलेजमेंट पॉलिसीज को यूज करके वो रिकवर कर देती है एंड इट इंश्योर्स दैट द डेटा इज रिलायबल. ओके, इसके लिए क्या कॉन्सेप्ट यूज होता है, लाइक बाइट नंबर, सीक्वेंस नंबर, एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेजमेंट नंबर. जब डेटा को ट्रांसमिशन होता है तो ये तीनों नंबर्स का यूज करके टीसीपी जो है वो रिलायबिलिटी को इंश्योर करती है, अलॉन्ग विथ इट यूजेस द कंजेशन कंट्रोल मैकेनिज्म आल्सो. क्लियर, दिस इज ऑल अबाउट द रिलायबिलिटी. लास्ट इज द फ्लो कंट्रोल एंड द एरर कंट्रोल. फ्लो कंट्रोल का मतलब होता है प्रॉपर ट्रांसमिशन ऑफ डेटा फ्रॉम सेंडर टू द रिसीवर. मतलब फ्लो कंट्रोल ऑफ टीसीपी ये इंश्योर करता है, इट इज, दिस इज डन टू प्रिवेंट द रिसीवर फ्रॉम बीइंग ओवरवेलम्ड विद द डेटा. मतलब डेटा का ट्रांसमिशन प्रॉपर हो रहा है ये इंश्योर करता है टीसीपी बाय यूजिंग द बाइट ओरिएंटेड फ्लो कंट्रोल मैकेनिज्म. ओके, एंड एरर कंट्रोल, एरर कंट्रोल का मतलब क्या होता है कि टीसीपी ये इंश्योर करता है कि जो भी डेटा आपका ट्रांसफर हुआ है उसमें कोई भी डेटा लॉस नहीं हुआ है, करप्टेड नहीं है, क्योंकि जो एरर कंट्रोल है वो बाइट ओरिएंटेड टेक्निक से किया जाता है. राइट, तो इट इंश्योर्स दैट डेटा इज अंडर द फ्लो कंट्रोल एंड अंडर द एरर कंट्रोल. ओके, दिस इज ऑल अबाउट द टीसीपी इंट्रोडक्शंस एंड अबाउट द टीसीपी फीचर्स. ओके, इसके नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे कि टीसीपी का सेगमेंट स्ट्रक्चर कैसा होता है. ओके, थैंक यू.